हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल ऑफ वेलकिन नेशनल स्कूल वसई ईस्ट। दिस इज मिसेस दीपा वल्ला कांटी, द सब्जेक्ट टीचर ऑफ साइंस। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न चैप्टर नंबर 19, प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एंड फ्रॉम स्टैंडर्ड 7th। स्टूडेंट्स, फ्रॉम चाइल्डहुड ऑनवर्ड्स वी आर हैविंग द हैबिट ऑफ प्लेइंग विद द मैग्नेट्स, करेक्ट नो? सो वेयर एंड हाउ द मैग्नेट्स यूज्ड इन आवर हाउस एंड इन आवर सराउंडिंग्स। सी, मैग्नेट्स वी यूज इन द टीवी ऑल्सो, ओके, एंड एक्सक्लूड दैट रेडियोज एंड इन द डोर्स ऑफ द फ्रिज वी यूज द मैग्नेट्स, ओके। इन विच डायरेक्शन डज अ फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट सेटल? द फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑलवेज सेटल्स इन द नॉर्थ एंड साउथ पोल ऑफ, okay? So where are the names given to the two ends of the magnet and why are they named that? Okay, because they are suspended in the north and south pole every time, that is why it has been given as the north and south directions, north and south names. So which metal are used for making the magnets? Okay, so we know that the alloys like the nickel, nippermag, these kind of things are used for making the magnets, okay. What are the characteristics of the magnet? The characteristics of the magnet is that it will attract the metals, not the all metals, just like the iron metals, it will attract towards itself, correct, no? So magnets are made from alloys of what? Alloys of the iron, cobalt and nickel. And next one, nippermag is an alloy of the iron, nickel, aluminium and titanium. ये चारों को मिला के निपोमैग बनाते हैं, okay? It is used for make the magnets. So we have also learned that the alnico is a magnetic alloy of the aluminium, nickel and cobalt, that we all know. Now apparatus we require the steel bar magnet, iron filling, thread, etc. Now in the first procedure, okay, take one iron bar, okay, place a steel bar AB on the table, okay, as shown in the figure. Next, take a bar magnet, ek simple bar magnet le lijiye, place its end pole to the A and end of the steel bar and drag it towards the B end. ओके, उसको है ना, हम लोग एन पोल ए से लेकर है ना, उसको इस तरीके से खींचते हुए रिटर्न कर दीजिए, उसको इसी तरीके से बार बार करते जाइए, ओके। सो लेफ्ट द बार मैग्नेट एंड ड्रैग इट्स एन पोल फ्रॉम एंड ऑफ द ए टू द बी ऑफ द स्टील बार अगेन। रिपीट दिस फॉर 15 टू 20 टाइम्स। नाउ टेक द स्टील बार नियर सम आयरन फिलिंग्स, ओके। अभी ये मैग्नेट को साइड में रख दीजिए और ये जो आयरन बार के ऊपर हम लोग ने ये बार बार नॉर्थ पोल वाला जो हम लोग ने रब किया है, उसको वो स्टील बार ले लीजिए, लेके है ना आयरन फिलिंग्स के पास लेकर जाइए। वॉट यू कैन सी दैट वी विल सी दैट द आयरन फिलिंग्स विल गोन स्टिक टू द स्टील, ओके। So why this thing is happening? Now hang the bar freely by the thread and observe. Okay, we can see that it will settle to the north and south pole. The steel bar will be seen have developed the magnetism. मतलब यहाँ पे जो steel bar के पास magnetism नहीं था, वो बार बार magnet से rub करने के वजह से magnetism develop हुआ है. This method of magnetization is called single touch method. इसको बोला जाता है सिंगल टच मेथड, ओके। द मैग्नेटिज्म क्रिएटेड बाय दिस मेथड इज लो स्ट्रेंथ एंड लास्ट फॉर ओनली शॉर्ट टाइम, दैट मींस फॉर द फ्यू सेकंड्स और फॉर द लेस देन अ मिनट, अंडरस्टूड? नेक्स्ट इट कम्स अ डबल टच मेथड, ओके। ये डबल टच मेथड में क्या होते हैं, सेम वे हाउ यू हैव डिड इट, बट हियर व्हाट यू विल डू, that place a steel bar on the table, take the two bar magnets, instead of one we will take the two bar magnets, place the two opposite spells of poles of the two bar magnets at the center of the steel bar. दोनों का है ना opposite poles ले लीजिए, एक में north एक में south लेके, और आप लोग उसी तरीके से उसको rub करते जाइए 15 to 20 times as shown in the figure, okay. Now take the steel bar near the iron fillings and observe, hang the steel bar freely and observe. This method of magnetism is called the double touch method. इसको बोला जाता है double touch methods.
यहाँ पे हमको ये दिखने मिलते हैं दैट आयरन फिलिंग्स है ना ए और बी के पास ही जाके चिपकेंगे, दे विल नॉट गोना स्टिक इन द मिडल. दिस काइंड ऑफ थिंग वी विल कॉल इट एज अ डबल टच मेथड. द मैग्नेटिज्म जनरेटेड बाय दिस मेथड लास्ट फॉर अ लॉन्गर एज कंपेयर टू द सिंगल टच मेथड. अंडरस्टूड? नाउ व्हाई डज अ फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑलवेज सेटल्स इन द नॉर्थ एंड साउथ पोल डायरेक्शन? जस्ट सी. ओके, अर्थ. अर्थ इज वॉट? अर्थ इज अ जाइगेंटिक मैग्नेट. ये एक बहुत ही बड़ा मैग्नेट है. ओके, जिसके अंदर हम सब लोग अट्रैक्ट होके रहते हैं, वो हम लोग ग्रेविटेशनल बोलते हैं. इन द सेम वे अर्थ इज ऑल्सो हैविंग द मैग्नेटिज्म. लेट्स लर्न अबाउट द अर्थ मैग्नेटिज्म. ओके, द साइंटिस्ट विलियम गिलबर्ट गेव अ साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन बेस्ड ऑन द एक्सपेरिमेंट ऑफ द ऑब्जर्वेशन दैट फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑलवेज सेटल्स इन द नॉर्थ साउथ डायरेक्शन ओनली. ओके, जो साइंटिस्ट गिलबर्ट है ना, विलियम गिलबर्ट, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट के जरिए बता दिया है कि ऑलवेज जो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट रहता है ना, बार मैग्नेट, वो ऑलवेज नॉर्थ एंड साउथ पोल के पास ही क्यों जाता है करके उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट बता दिया है. ही गेव अ राउंड शेप ऑफ अ नेचुरल अकरिंग मैग्नेटिक रॉक. ओके, एक नेचुरली बना हुआ एक राउंड का एक मैग्नेट रॉक लिया है. ही सस्पेंडेड दिस स्फेरिकल मैग्नेट सो दैट इट कुड टर्न फ्रीली एंड ब्रॉट टू द नॉर्थ पोल ऑफ द बार मैग्नेट नियर इट एंड साउथ पोल ऑफ द मैग्नेटिक स्पीयर वॉज अट्रैक्टेड टूवर्ड्स इट. ओके, सो उन्होंने क्या बोला है कि ये राउंड वाला मैग्नेट के ऊपर उन्होंने ये लिया है कि उसके ऊपर उन्होंने बार मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड किया है. सो इन्होंने ये ऑब्जर्व किया है कि साउथ वाला साउथ के साइड में चला गया है, वो जो राउंड वाला नीचे का बॉल है ना, वो टर्न हो गया है. तो इससे हम लोग ये बोल सकते हैं कि ऑलवेज अर्थ के अर्थ भी है ना इसी तरीके से मैग्नेट को कंटेंट करता है करके. विच मैग्नेटिक पोल्स अट्रैक्ट टू ईच अदर? वी ऑल नोज द ऑपोजिट पोल्स अट्रैक्ट ईच अदर. Which pole of the spherical magnet will get attracted towards the south pole of the bar magnet? Okay, the north will attracted towards the south and the south will attracted towards the north. Okay, so the north of the freely suspended magnet settles in the direction of the geographical north pole. जो हम लोगों का एक्चुअली नॉर्थ पोल है ना, उसको हम ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल बोलते हैं. सो एक फ्रीली सस्पेंड किया हुआ मैग्नेट है ना, वो नॉर्थ पोल में आ गया है. इट मीन्स दैट द साउथ पोल ऑफ सम जाइगेंटिक मैग्नेट मस्ट बी नियर ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल ऑफ द अर्थ एंड द नॉर्थ पोल दैट मैग्नेट नियर द ज्योग्राफिकल साउथ पोल ऑफ द अर्थ. मतलब इससे हम लोग ये देख सकते हैं कि नॉर्थ पोल साउथ की तरफ जाएगा बिकॉज ऑपोजिट थिंग्स अट्रैक्ट ईच अदर ना, इसीलिए वो बार मैग्नेट क्या हो जाएगा, नॉर्थ पोल साउथ की तरफ चला जाएगा और साउथ पोल नॉर्थ की तरफ चला जाएगा, एज यू कैन सी इन द फिगर 19.2. ओके, गिलबर्ट इन्फर्ड फ्रॉम दिस दैट द अर्थ इटसेल्फ इज अ जाइगेंटिक मैग्नेट. हाउएवर द साउथ पोल ऑफ दिस मैग्नेट मस्ट बी नियर द ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल. ओके, सो जो साउथ पोल है ना एक्चुअली हमारा अर्थ का, वो है ना जहाँ पे बार मैग्नेट हम लोगों का दिखा रहा है नॉर्थ पोल में, तो वो साउथ पोल रहेगा. ओके, और जो साउथ पोल जो रहेगा ना, जो नॉर्थ के तरफ गया है. अंडरस्टूड? सो नेक्स्ट वन इज विच डायरेक्शन विल अ मैग्नेटिक नीडल शो ऑन द ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल. ओके, कि ऑलवेज है ना ये एक मैग्नेटिक नीडल रहेगा तो वो ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल के पास क्यों दिखाता है. नाउ टेक दैट मैग्नेटिक नीडल. एक मैग्नेटिक नीडल ले लीजिए. टेक अ स्क्वायर कार्डबोर्ड एंड मार्क द डायरेक्शंस ऑन इट. एक स्क्वायर का कार्डबोर्ड ले लीजिए, उसके ऊपर डायरेक्शंस मार्क कीजिए, नॉर्थ साउथ ईस्ट एंड साउथ. ओके, एंड प्लेस अ पॉट फिल्ड विद द वाटर एट द सेंटर ऑफ द कार्डबोर्ड. उसके बीच में एक बाउल के अंदर पानी भर के रख दीजिए. नाउ टेक अ मैग्नेटाइज नीडल. ओके, स्टिक इट टू द स्मॉल पीस ऑफ द कार्डबोर्ड बाय मीन्स ऑफ स्टिकिंग टेप. ओके, उसको एक कार्डबोर्ड को स्टिक कर दीजिए. नेक्स्ट, प्लेस द पीस ऑफ द कार्डबोर्ड विद द नीडल. ओके, उसके ऊपर एक नीडल डाल के आप वो वाटर के सरफेस पे डाल दीजिए. तो जब आप देखेंगे कि वो क्या दिखाता है, कि वो नीडल है ना ऑलवेज नॉर्थ एंड साउथ की तरफ ही दिखाता है. ओके, सो इन एनी प्लेस
where does the magnetic needle of the compass not settle parallel to the ground but at an angle to it. Okay, वो है ना हमारी अर्थ के पैरेलल में नहीं दिखाता है लेकिन वो नॉर्थ एंड साउथ की तरफ ही सेटल होता है. अ बार मैग्नेट पिंस कार्डबोर्ड आयरन फिलिंग्स प्लास्टिक बॉटल बकेट एंड वाटर दिस ऑल वी रिक्वायर. नाउ लेट्स स्टार्ट द फर्स्ट प्रोसीजर. नाउ टेक द बार मैग्नेट एंड सम पिंस प्लेस देम एट सच अ डिस्टेंस फ्रॉम ईच अदर दैट दे डू नॉट स्टिक टू ईच अदर. ओके, बार मैग्नेट को और पिंस को आप ऐसे स्कैटर करके रख दीजिए एंड कीप अ डिस्टेंस बिटवीन द बार मैग्नेट एंड दैट स्कैटर्ड पिंस. ओके, देन आफ्टर वट डू नॉट स्टिक टू द ईच अदर. नाउ स्लोली मूव द मैग्नेट टूवर्ड्स द पिन. थोड़े थोड़े है ना आप मैग्नेट को पिंस के टूवर्ड्स में मूव कर दीजिए. देन आफ्टर वट वॉट यू कैन सी दैट वी कैन सी दैट द मैग्नेट इज अट्रैक्टिंग द पिंस टूवर्ड्स इट्सेल्फ. यस नो, so the magnet attract the needles from afar. In other words, magnet has an effect even at a distance. ये बात पता चल गया है. okay, magnet भले ही दूर रखा जाए लेकिन उसका effect far तक रहता है. this is one clear. second thing, now procedure, take a small cardboard, place the bar magnets at its center. okay, एक cardboard ले लीजिए और उसके मिडिल में एक बार मैग्नेट रख दीजिए. नाउ स्प्रिंकल द आयरन फिलिंग्स ऑन द कार्डबोर्ड अराउंड द मैग्नेट. मैग्नेट के अराउंड में आप स्प्रिंकल कीजिए क्या चीज़ें कि कार्डबोर्ड के ऊपर आप आयरन फिलिंग्स को स्प्रिंकल कीजिए जिसके ऊपर हम लोग ने एक बार मैग्नेट रखा है. सो व्हाट वी कैन ऑब्जर्व दैट द देर इज अ राउंड शेप और अ फील्ड इज बीन there we can observe this. see, now we can see that after sprinkling of the things we can see that the there is a field, ek round shape ka hai na ek field ban rahi hai. okay, ye field ko hum log bolte hain magnetic field. okay, ye round shape ka jo south se lekar north tak connect hone wale jitne bhi number of ya fir innumerable जो तीन चीज़ें हैं उसे हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड. अंडरस्टूड? ओके, सो व्हाट यू कैन ऑब्जर्व फ्रॉम दिस, व्हाट इज़ द इन्फ्रेंस फ्रॉम द अबव एक्सपीरियंस. ये अबव एक्सपीरियंस से हम लोग को क्या पता चला है एक्सपेरिमेंट से, दैट ब्रिटिश रिसर्चर माइकल फैराडे नेम दीज लाइन्स गोइंग फ्रॉम वन एंड टू द अनदर एंड ऑफ बार मैग्नेट. इसको उन्होंने नाम दिया है मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स. ओके, द रीजन अराउंड द मैग्नेट वेयर द मैग्नेटिक फोर्स एक्ट्स ऑन एन ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड द मैग्नेटिक फील्ड. ओके, जो रीजन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फोर्स हो रहा है उसको उन्होंने बताया है मैग्नेटिक फील्ड. द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड द मैग्नेट कैन बी शोन बाय द मीन्स ऑफ मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स. ओके, जो ये फील्ड को हम लोग किस तरीके से पहचान सकते हैं, ये जो मैग्नेटिक फोर्स का लाइन्स जा रहा है ना उसके पर उस तरह से हम लोग पहचान सकते हैं एज यू कैन सी इन द फिगर 19.4. ओके, द इंटेंसिटी ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड एट प्लेस कैन बी गॉग बाय द नंबर ऑफ लाइन्स ऑफ द फोर्स दैट पासिस थ्रू द यूनिट एरिया एट दैट प्लेस. तो इसको किस तरीके से हम लोग पहचानते हैं कि है ना एक यूनिट ऑफ एरिया के अंदर कितने नंबर ऑफ लाइन्स फॉर्म हो रहा है. ओके, ये रहता है इंटेंसिटी ऑफ दैट मैग्नेटिक फील्ड. नाउ माइकल फैराडे इमेजिन दैट देयर माइट बी अ इनविजिबल लाइन्स ऑफ फोर्सेस गोइंग फ्रॉम वन प्लेस टू द मैग्नेट ऑफ द अदर. माइकल फैराडे ने ये सोचा है कि ये इमेजिन किया है कि कुछ इनविजिबल लाइन्स होंगे जो है ना एक इंच से दो एंड तक सेकेंड एंड तक जा रहा है. ओके, जो हमारा अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है ना ये भी हम लोगों का इसी तरीके का है. इट इज़ एक्चुअली प्रेजेंट बट वी कैन नॉट सी इट. ओके, सो दीज आर द इमेजिनरी लाइन्स. बट जो हम लोगों को है ना नॉर्थ पोल साउथ पोल पे है ना मैग्नेटिक फील्ड्स के वजह से हम लोग ये देख सकते हैं कि हम लोगों को कुछ लाइटिंग दिखाई देती है जो मोस्टली तुम लोग ने कार्टून्स में देखे होंगे. ओके,
So that lighting is what? That lighting is scattering of the light because of the magnetic field. Okay. So Michael Faraday imagined that there was a, it might be an invisible light of force going from one end to the one pole of the magnet to the other. And the magnetic attraction and repulsion might be taking place through the medium of these lines of force. So ye magnetic attraction bhi ya fir repulsion dono hai na ye magnetic lines ke through hi ja rahe honge karke inhone bata diya hai. If Faraday's idea is accepted, the intensity of the magnetic field can be obtained from the number of lines of force as explained above. Okay, the intensity of the magnetic field is low. Magnetic field का intensity low रहेगा जब उसका lines कम रहेंगे. Okay, उसका force बहुत sparse रहेगा. The intensity is high where the lines of force are concentrated. Lines बहुत नज़दीक नज़दीक रहेंगे, ज़्यादा lines रहेंगे तो उसका intensity ज़्यादा रहेगा. So, is magnetic force is a vector or a scalar quantity? How we can conclude this? The properties of the magnetic lines of force is said. We can conclude this. See, while proposing the concept of lines of force, Michael Faraday argued that if all observed effects are to be explained satisfactorily, then the lines of the force must have the certain properties. Michael Faraday ne ye bataya hai ki अगर सारे के सारे हैं ना इफेक्ट्स जो भी हैं उसको ऑब्जर्व करने के बाद में अगर ये एक्सप्लेन किया, ये उन्होंने ये एक्सप्लेन किया है कि लाइंस ऑफ फोर्स जो है ना उसके लिए भी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज रहेंगे कि कितने लाइंस बनेंगे, कितना फोर्स बनेगा, क्या इंटेंसिटी होगा, इसका भी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज रहेगा करके उन्होंने कंक्लूड किया है. Magnetic lines of force are imaginary connecting lines, and Faraday introduced the concept of lines of force in order to explain the magnetic attraction and repulsion. Okay, first is that ki hai na magnetic lines kya hai, ek imaginary connecting lines hai, lekin jisko hai na Faraday ne hai na apna experiment ke through attraction and repulsion ko explain kiya hai. Now second point is magnetic lines of force always run from the north pole to the south pole. ये कैसे जाते हैं? North pole से south pole तक जाते हैं layer lines. The south pole may be the same magnet of the different one. Okay. Next is magnetic lines of a force are in a state of tension like the stretched spring. Magnetic force कैसा रहता है? एक spring को stretch करेंगे तो कैसा रहता है? उस तरीके से रह सकता है. Okay. फोर्थ इज मैग्नेटिक लाइन्स है ना रिपेल होता है एक दूसरे से. मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स डू नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर. कोई भी मैग्नेटिक लाइन्स रहने दो वो कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करते हैं. ओके, दे आर ऑल पैरेलल मोस्टली. सो द नंबर ऑफ द मैग्नेटिक लाइन्स फोर्स एट अ पर्टिकुलर पॉइंट डिटरमाइन द स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड देयर. ओके, जब कभी भी बहुत सारे लाइन्स एक जगह पे कलेक्ट हो रही हैं इसका मतलब ये होता है कि है ना वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है. एज यू कैन सी ऑन द पोल्स दैट इज नॉर्थ एंड साउथ पोल में स्ट्रेंथ रहता है, इसीलिए सारे के सारे लाइन्स वहाँ पे ही आके कलेक्ट होते हैं. ओके, यू कैन नाउ सी फ्रॉम द फिगर हाउ द प्रॉपर्टीज गिवेन अबव हेल्प टू एक्सप्लेन द रिपल्शन बिटवीन लाइक पोल्स एंड द अट्रैक्शन बिटवीन द ऑपोजिट पोल्स. ओके, सो इसमें है ना हम लोग ये प्रॉपर्टीज़ को देख के ये रिपल्शन को जो हम लोग समझ सकते हैं कि लाइक पोल्स का रिपल्शन हो रहा है और अनलाइक पोल्स का क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है. एज यू कैन सी इन द फिगर 19.5 अकॉर्डिंग टू द थर्ड प्रॉपर्टी द लाइन ऑफ द फोर्स ज्वाइनिंग द नॉर्थ एंड साउथ पोल ऑफ अ मैग्नेट बीइंग स्ट्रेच्ड स्टेट लाइक द स्प्रिंग. ओके, कि यहाँ का फील्ड का कैसा लग रहा है कि कोई स्प्रिंग को स्ट्रेच करेंगे तो कैसा रहता है वैसा. ओके, नेक्स्ट वन द लाइंस ऑफ द फोर्स ज्वाइनिंग द साउथ एंड पोल द लाइंस ऑफ अ फोर्स ज्वाइनिंग द नॉर्थ एंड साउथ पोल्स ऑफ द मैग्नेट बीइंग अ स्ट्रेच्ड स्टेट लाइक द स्प्रिंग पुल द टू ऑपोजिट पोल्स टूवर्ड्स ईच अदर. जब दोनों ऑपोजिट पोल्स को ईच अदर करेंगे तो वो क्या होने लगते हैं,
अट्रैक्ट होते हैं बाय द फोर्थ प्रॉपर्टी दैट दे विल गिव राइज टू द रिपल्शन लाइक द लाइक पोल्स. ओके, सेकेंड में नॉर्थ एंड नॉर्थ पोल क्या हो रहे हैं, रिपल्ट हो रहे हैं, वो दोनों इंटरकनेक्ट नहीं हो रहे हैं. ओके, नाउ पेनिट्रेटिंग एबिलिटी ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड. ओके, उसको पेनिट्रेटिंग एबिलिटी है, कोई भी सॉलिड चीज़ में से या फिर लिक्विड चीज़ में से मैग्नेटिक फील्ड जा सकते हैं करके. ओके, वी विल प्रूव इट हाउ दैट प्रोसीजर. स्प्रेड सम पिन्स ऑन द टेबल, होल्ड अ कार्डबोर्ड एट अ स्मॉल डिस्टेंस अबव दीज पिन्स. ओके, इसके ऊपर एक स्मॉल कार्डबोर्ड रख दीजिए और इसके नीचे पिन्स डाल दीजिए एंड फ्रॉम द अबव साइड यू प्लीज कीप्स ऑन रोटेटिंग यूअर बार मैग्नेट. नाउ यू कैन ऑब्जर्व दैट थ्रू दैट कार्डबोर्ड the magnetic fields are moving towards the pins and that pins are attracted towards the magnet. Understood? So this is what we can say, that magnetic field is penetrating from the cardboard. Second, fill water in the plastic bottle, drop a few pins in the water. Okay, kuch pins drop kar dijiye water ke andar. Now take a bar magnet near the bottle and observe. Bar magnet ko lijiye bar ke bottle ke paas. Then you can see that as you can move the bar magnet sticking to the up touch karke bottle ki taraf lekar jaiye, bottle ke upar ki taraf leke jayenge. So you can observe that whatever iron filings are which we kept in the water, no, they are also moving upward. Understood? So it can penetrate through the water also. Connect. Next it comes procedure. Now take a water in the back base, big basin, बड़े basin में ले लीजिए. Place a bar magnet on a plastic lid. Plastic lid के ऊपर bar magnet लीजिए and float it on the surface of the water. Magnetize a needle or a pin. एक pin को magnetize करके डाल दीजिए. Stick this needle firmly to a small piece of the thick cardboard by the means of sticking tape as we have already done in the experiment 19.3. okay, to us tarike se kar dijiye. Now place the magnetized needle stuck to the cardboard. Wo cardboard ko jo stuck kiya hai na, usko hum log pani ke andar dal dijiye, in the water near the magnet, magnet ke paas. Now observe the direction in which the needle moves, ki ye kaun se direction mein move hoega wo wala needle. अगर हम लोगों के बार मैग्नेट नॉर्थ की तरफ पानी के शो कर रहा है, सो वो नीडल घूम के है ना साउथ वाला इसके तरफ अट्रैक्ट होने की क्लोज कोशिश करेगा. नाउ रिपीट दिस, प्लेसिंग द मैग्नेट एट अ डिफरेंट प्लेसेस अराउंड द मैग्नेट. ओके, एंड ऑब्जर्व व्हाट इज द मीट बाय मैग्नेटिक फोर्स. ओके, मैग्नेटिक फोर्स क्या रहता है, कि मैग्नेटिक फोर्स कोई भी चीज़ में से पेनिट्रेट कर सकते हैं और वो ऑलवेज नॉर्थ से लेकर साउथ पोल तक अट्रैक्ट होते हैं एंड दे विल नॉट गोना इंटरसेक्ट विथ ईच अदर. हाउ डज अ मैग्नेटिक फोर्स एक्ट विदाउट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, बिकॉज इट इज़ हैविंग द पेनेट्रेटिंग कैपेसिटी. नेक्स्ट, वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन द ग्रेविटेशनल फोर्स एंड द मैग्नेटिक फोर्स. सी द ग्रेविटेशनल फोर्स, इट विल अट्रैक्ट ऑल द थिंग्स टूवर्ड्स इटसेल्फ, बट इन द मैग्नेटिक फोर्स इट विल अट्रैक्ट ओनली सम ऑफ द मैग्नेटिज्म alloys, otherwise the magnetized things, objects only. Understood? This is the difference between the gravitational force and the magnetic force. Now let's start. What is an electromagnet? Electromagnet kya hai? How can an electromagnet be made? Kis tarike se electromagnet ko made karte hain? Okay? Metal detector. The function of these machines is used on the electromagnet. Okay, यहाँ पे आप लोग जितने भी देख रहे हैं ना metal detectors, ये सब है ना electromagnetism से ही develop किया जाता है. That means in any of the proper alloy or in any of the metal, through the electricity we can generate the magnetism. This we called as an electromagnet objects. Okay, so metal detector are used in very important places like an airport, bus station, certain temples also and in the buildings. Why? But इसको क्यों यूज़ करते हैं, ताकि कोई भी आ रहे हैं वो लोग कुछ हथियार वगैरह लेके आ रहा है क्या, ये पहचानने के लिए. They are used for the inspection of the persons entering these places and metal detectors are used to detect the very precious articles and also in the
फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री टू डिटेक्ट एनी आयरन और स्टील ऑब्जेक्ट्स मिक्स्ड अननोइंगली इन द फूड स्टफ्स एज वेल एज दीज वुड बी हार्मफुल टू द हेल्थ। इसको और दूसरी जगह पे फूड इंडस्ट्री में भी यूज़ करते हैं ताकि गलती से भी फूड के अंदर कोई आयरन या फिर स्टील मेटल्स मिक्स हो गया है क्या, इफ़ यस सो वो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हेल्थ हजार्ड होने की प्रॉब्लम रहता है, इसीलिए ओके वी यूज़ दिस मेटल डिटेक्टर्स। इन जियोलॉजी दीज मशीन्स आर यूज टू डिटेक्ट द प्रेजेंस एंड क्वालिटी ऑफ मेटल्स। ओके जियोलॉजी में है ना हम लोग इसको इसीलिए यूज़ करते हैं ताकि ज़मीन के नीचे किधर भी कुछ मेटल्स है क्या, प्रेशियस मेटल्स है क्या, उसके लिए ओके। ऑलवेज वी नो दैट कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्या है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म ये होता है अंडर विच वी कैन डेवलप द मैग्नेटिज्म ऑन एनी ऑफ द मेटल बाय यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी, दिस वी कॉल एज अ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म ओके। और ये हम लोग मोस्टली रैपिडली है ना यूज़ करते हैं मेट्रोस में ओके, मेट्रो ट्रेन है ना उसके अंदर, अंडरस्टूड। नाउ व्हाई द रिपल्शन द रियल टेस्ट फॉर द आइडेंटिफाइंग अ मैग्नेट, कि क्या ये रिपल्शन जो होता है मैग्नेट्स ये रियल टेस्ट है, एग्जैक्टली बिकॉज ऑलवेज द लाइक पोल्स विल रिपेल, ये एक तरीके का बेस्ट टेस्ट होता है कि ये मैग्नेट प्रॉपर है कि नहीं पहचानने के लिए। इफ़ यू फाइंड द मैग्नेट फ्रॉम द अमॉन्ग द वेरियस आर्टिकल्स गिवन टू यू ओके, कि हम लोग है ना बहुत सारे आर्टिकल्स देंगे तो उसमें से मैग्नेट किस तरीके से फाइंड करेंगे, वी कैन फाइंड बाय यूजिंग द मेटल डिटेक्टर्स और बाय द यूजिंग अनदर मेटल ओके। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप स्टूडेंट्स दैट यू पीपल हैव अंडरस्टूड दिस वीडियो वेरी वेल, थैंक्स फॉर वॉचिंग इट अगेन।